हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो फ़िलहाल हाल में इंग्लिश सीखना स्टार्ट किया है और आप भी इंग्लिश सीख रहे हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगी। जो स्टार्टिंग के पोर्शन को जो वॉवेल आई आते हैं उन्हें हम कैसे बोलें, और ये बच्चों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगी। इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, स्किप बिल्कुल मत कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। वॉवेल आई, ZIP, जिप, LIP, लिप, DIP, डिप, SIP, शिप, PIG, पिग, FIG, पिग, VIG, बिग, DIG, डिग। जिस तरीके से मैंने ये वॉवेल आई के बारे में आपको बता रही हूँ, उसी तरीके से मैंने वॉवेल ए और ई के बारे में भी बताया। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो अभी जाइए और उस वीडियो को ज़रूर देखिए। चलिए आगे देखते हैं। BIT, बिट, HIT, हिट, SIT, सिट, FIT, फिट, TIN, टिन, PIN, पिन, BIN, विन, WIN, विन, FIN, पिन, DIN, दिन, INN, इन, इससे इनिंग बनती है, इन, SIN, सिन, KING, किंग, RING, रिंग, SING, सिंग, WING। अब रीड अलाउड। जेप, लिप, डिप, शिप, पिग, फिग, बिग, डिग, विट, हिट, सिट, फिट, टिन, पिन, विन, विन, फिन, दिन, इन, सिन, किंग, रिंग, सिंग, विंग। आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हुई हो। प्लीज़ अगर आपके लिए ये थोड़ी सी भी यूज़फुल हुई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए और मुझे आगे बढ़ने का मौका दीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक माई वीडियो। थैंक यू।